तो ये मैंने बोला तो घुमाने वाले ही तो है, चलो तो इसको बताओ जरा। मतलब ऐसे दो तीन बंदों की काबू कर तीन बंदे दो बंदे लेके जाओगे ना बताएगा तो वो रस्सियाँ लगेंगी आराम से होगा। तीन रस्सियाँ होनी चाहिए। दो रस्सियाँ होनी चाहिए, एक हाथ सामने से पकड़ेगा एक दूर से पकड़ेगा। तो निकल